हेलो दोस्तों, आज आया हूँ एक पुराना एसी को इंस्टॉल करने के लिए। ये डाइकिन का एसी है, 1.5 टन का इन्वर्टर मॉडल। अभी हम लोगों का ब्रैकेट बैठ चुका है, ड्रिलिंग हो रहा है और इंडोर का तार भी छोटा था तो इसको हमने चेंज कर दिया है, नया तार लगा दिया हूँ। इंडोर का काम कंप्लीट हो चुका है, अभी आउटडोर का ब्रैकेट लगाएंगे।